صحیح بخاری حدیث نمبر 1. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور ہر عمل کا نتیجہ ہر انسان کو اس کی نیت کے مطابق ہی ملے گا، پس جس کی ہجرت دولت دنیا حاصل کرنے کے لیے ہو یا کسی عورت سے شادی کی غرض سے ہو، بس اس کی ہجرت انہی چیزوں کے لیے ہوگی جن کے حاصل کرنے کی نیت سے اس نے ہجرت کی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وحی نازل ہوتے وقت کبھی مجھ کو گھنٹی کی سی آواز محسوس ہوتی ہے، اور وحی کی یہ کیفیت مجھ پر بہت شاخ گزرتی ہے، جب یہ کیفیت ختم ہوتی ہے تو میرے دل و دماغ پر اس فرشتے کے ذریعے نازل شدہ وحی محفوظ ہو جاتی ہے، اور کسی وقت ایسا ہوتا ہے کہ فرشتہ بشکل انسان میرے پاس آتا ہے اور مجھ سے کلام کرتا ہے، بس میں اس کا کہا ہوا یاد رکھ لیتا ہوں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی کا ابتدائی دور اچھے سچے پاکیزہ خوابوں سے شروع ہوا، آپ خواب میں جو کچھ دیکھتے وہ صبح کی روشنی کی طرح صحیح اور سچا ثابت ہوتا، پھر من جانب قدرت آپ تنہائی پسند ہو گئے اور آپ نے غار حرا میں خلوت نشینی اختیار فرمائی، اور کئی کئی دن اور رات وہاں مسلسل عبادت اور یاد الہی و ذکر میں مشغول رہنے لگے، جب تک گھر آنے کو دل نہ چاہتا توشہ ہمراہ لیے ہوئے وہاں رہتے، توشہ ختم ہونے پر ہی اہلیہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تشریف لاتے اور کچھ توشہ ہمراہ لے کر پھر وہاں جا کر خلوت گزین ہو جاتے۔ یہی طریقہ جاری رہا یہاں تک کہ آپ پر حق منکشف ہو گیا اور آپ غار حرا ہی میں قیام پذیر تھے کہ اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ اے محمد پڑھو، آپ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں پڑھنا نہیں جانتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرشتے نے مجھے پکڑ کر اتنے زور سے بھینچا کہ میری طاقت جواب دے گئی، پھر مجھے چھوڑ کر کہا پڑھو، میں نے پھر وہی جواب دیا کہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، اس فرشتے نے مجھ کو نہایت ہی زور سے بھینچا کہ مجھ کو سخت تکلیف محسوس ہوئی، پھر اس نے کہا کہ پڑھ، میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں، فرشتے نے تیسری بار مجھ کو پکڑا اور تیسری مرتبہ پھر مجھ کو بھینچا، پھر مجھے چھوڑ دیا اور کہنے لگا کہ پڑھو، اپنے رب کے نام کی مدد سے جس نے پیدا کیا اور انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا، پڑھو اور آپ کا رب بہت ہی مہربانیاں کرنے والا ہے۔ بس یہی آیتیں آپ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے سن کر اس حال میں غار حرا سے واپس ہوئے کہ آپ کا دل اس انوکھے واقعے سے کانپ رہا تھا۔ آپ حضرت خدیجہ کے ہاں تشریف لائے اور فرمایا کہ مجھے کمبل اوڑھا دو، مجھے کمبل اوڑھا دو، لوگوں نے آپ کو کمبل اوڑھا دیا، جب آپ کا ڈر جاتا رہا تو آپ نے اپنی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ سنایا اور فرمانے لگے کہ مجھ کو اب اپنی جان کا خوف ہو گیا ہے، آپ کی اہلیہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کی ڈھارس بندھائی اور کہا کہ آپ کا خیال صحیح نہیں ہے، اللہ کی قسم آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا،
آپ تو اخلاق فاضلہ کے مالک ہیں، آپ تو کنبہ پرور ہیں، بے کسوں کا بوجھ اپنے سر پر رکھتے ہیں، مفلسوں کے لیے آپ کماتے ہیں، مہمان نوازی میں آپ بے مثال ہیں، اور مشکل وقت میں آپ امر حق کا ساتھ دیتے ہیں۔ ایسے اوصاف حسنہ والا انسان یوں بے وقت ذلت و خواری کی موت نہیں پا سکتا۔ پھر مزید تسلی کے لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جو ان کے چچازاد بھائی تھے اور زمانہ جاہلیت میں نصرانی مذہب اختیار کر چکے تھے اور عبرانی زبان کے کاتب تھے۔ چنانچہ انجیل کو بھی حسب منشائے خداوندی عبرانی زبان میں لکھا کرتے تھے۔ انجیل سریانی زبان میں نازل ہوئی تھی، پھر اس کا ترجمہ عبرانی زبان میں ہوا۔ ورقہ اسی کو لکھتے تھے، وہ بہت بوڑھے ہو گئے تھے، یہاں تک کہ ان کی بینائی بھی رخصت ہو چکی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کے سامنے آپ کے حالات بیان کیے اور کہا کہ اے چچا زاد بھائی، اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ذرا ان کی کیفیت سن لیجئے۔ وہ بولے کہ بھتیجے، آپ نے جو کچھ دیکھا ہے اس کی تفصیل سناؤ۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے از اول تا آخر پورا واقعہ سنایا، جسے سن کر ورقہ بے اختیار ہو کر بول اٹھے کہ یہ تو وہی ناموس معزز رازدان فرشتہ ہے جسے اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی دے کر بھیجا تھا۔ کاش میں آپ کے اس عہد نبوت کے شروع ہونے پر جوان عمر ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جبکہ آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر تعجب سے پوچھا کہ کیا وہ لوگ مجھ کو نکال دیں گے، حالانکہ میں تو ان میں صادق و امین و مقبول ہوں۔ ورقہ بولا، ہاں یہ سب کچھ سچ ہے، مگر جو شخص بھی آپ کی طرح امر حق لے کر آیا، لوگ اس کے دشمن ہی ہو گئے ہیں۔ اگر مجھے آپ کی نبوت کا وہ زمانہ مل جائے تو میں آپ کی پوری پوری مدد کروں گا۔ مگر ورقہ کچھ دنوں کے بعد انتقال کر گئے، پھر کچھ عرصے تک وحی کی آمد موقوف رہی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وحی کے رک جانے کے زمانے کے حالات بیان فرماتے ہوئے کہا کہ ایک روز میں چلا جا رہا تھا کہ اچانک میں نے آسمان کی طرف ایک آواز سنی، اور میں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا، کیا دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو میرے پاس غار حرا میں آیا تھا، وہ آسمان و زمین کے بیچ میں ایک کرسی پر بیٹھا ہوا ہے۔ میں اس سے ڈر گیا، اور گھر آنے پر میں نے پھر کمبل اوڑھنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس وقت اللہ پاک کی طرف سے یہ آیات نازل ہوئیں، اے لحاف اوڑھ کر لیٹنے والے، اٹھ کھڑا ہو اور لوگوں کو عذاب الہی سے ڈرا، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر، اور اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھ، اور گندگی سے دور رہ۔ اس کے بعد وہی تیزی کے ساتھ پے در پے آنے لگی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 5۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نزول قرآن کے وقت بہت سختی محسوس فرمایا کرتے تھے، اور اس کی علامتوں میں سے ایک یہ تھی کہ یاد کرنے کے لیے آپ اپنے ہونٹوں کو ہلاتے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں اپنے ہونٹوں کو ہلاتا ہوں جس طرح آپ ہلاتے تھے۔ سعید کہتے ہیں، میں بھی اپنے ہونٹ ہلاتا ہوں جس طرح ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میں نے ہلاتے دیکھا، پھر انہوں نے اپنے ہونٹ ہلائے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، پھر یہ آیت اتری کہ اے محمد، قرآن کو جلد جلد یاد کرنے کے لیے اپنی زبان نہ ہلاؤ۔
इसका जमा कर देना और पढ़ा देना हमारा जिम्मे है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, यानी क़ुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में जमा देना और पढ़ा देना हमारे ज़िम्मे है। फिर जब हम पढ़ चुके तो इस पढ़े हुए की इत्तबा करो। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इसका मतलब यह है आप इसको खामोशी के साथ सुनते रहो, इसके बाद मतलब समझा देना हमारे ज़िम्मे है। फिर यकीनन ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि आप इसको पढ़ो, यानी इसको महफूज कर सको। चुनाचा इसके बाद जब आपके पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते तो आप तवज्जो से सुनते, जब वो चले जाते तो रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वही को इस तरह पढ़ते जिस तरह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इसे पढ़ा था। सही बुखारी हदीस नंबर 6। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब लोगों से ज़्यादा जवाद सखी थे और रमज़ान में दूसरे औकात के मुकाबले में जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलते बहुत ही ज़्यादा जूदो करम फरमाते। जिब्राइल अलैहिस्सलाम रमज़ान की हर रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करते और आपके साथ क़ुरान का दौरा करते। गर्ज आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को भलाई पहुंचाने में बारिश लाने वाली हवा से भी ज़्यादा जूदो करम फरमाया करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 7। हरकल शाह रूम ने कुरैश के काफिले में एक आदमी बुलाने को भेजा और उस वक्त ये लोग तिजारत के लिए मुल्क शाम गए हुए थे और ये वो ज़माना था जब रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश और अबू सुफियान से एक वक्ती अहद किया हुआ था। जब अबू सुफियान और दूसरे लोग हरकल के पास एलिया पहुँचे जहाँ हरकल ने दरबार तलब किया था, इसके गिर्द रोम के बड़े बड़े लोग उलमा वुज़राओ उमरा बैठे हुए थे। हरकल ने उनको और अपने तर्जुमान को बुलवाया, फिर उनसे पूछा कि तुम में से कौन शख्स मुद्दई रिसालत का ज़्यादा करीबी अज़ीज़ है। अबू सुफियान कहते हैं कि मैं बोल उठा कि मैं उसका सबसे ज़्यादा करीबी रिश्तेदार हूँ। ये सुनकर हरकल ने हुक्म दिया कि इस अबू सुफियान को मेरे करीब लाकर बिठाओ और इसके साथियों को इसकी पीठ के पीछे बिठा दो। फिर अपने तर्जुमान से कहा कि इन लोगों से कह दो कि मैं अबू सुफियान से उस शख्स यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात पूछता हूँ, अगर ये मुझसे किसी बात में झूठ बोल दे तो तुम इसका झूठ जाहिर कर देना। अबू सुफियान का कौल है कि खुदा की कसम अगर मुझे ये गैरत ना आती कि ये लोग मुझको झुठलाएंगे तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत ज़रूर गलत गोई से काम लेता। खैर पहली बात जो हरकल ने मुझसे पूछी वो ये कि उस शख्स का ख़ानदान तुम लोगों में कैसा है। मैंने कहा वो तो बड़े ऊंचे आली नसब वाले हैं। कहने लगा इससे पहले भी किसी ने तुम लोगों में ऐसी बात कही थी। मैंने कहा नहीं। कहने लगा अच्छा उसके बड़ों में कोई बादशाह हुआ है। मैंने कहा नहीं। फिर उसने कहा बड़े लोगों ने उसकी पैरवी इख्तियार की है या कमज़ोरों ने। मैंने कहा नहीं कमज़ोरों ने। फिर कहने लगा उसके ताबेदार रोज़ बढ़ते जाते हैं या कोई साथी फिर भी जाता है। मैंने कहा नहीं। कहने लगा क्या अपने इस दावा नबूवत से पहले कभी किसी भी मौके पर उसने झूठ बोला है। मैंने कहा नहीं। और अब हमारी इससे सुलह की एक मुकर्रा मुद्दत ठहरी हुई है, मालूम नहीं वह इसमें क्या करने वाला है। अबू सुफियान कहते हैं मैं इस बात के सिवा और कोई झूठ इस गुफ्तगू में शामिल ना कर सका। हरकल ने कहा क्या तुम्हारी उससे कभी लड़ाई भी हुई है।
हमने कहा कि हाँ। बोला, फिर तुम्हारी और उसकी जंग का क्या हाल होता है? मैंने कहा, लड़ाई डोल की तरह है, कभी वो हमसे मैदान जंग जीत लेते हैं और कभी हम उनसे जीत लेते हैं। हरकल ने पूछा, वो तुम्हें किस बात का हुक्म देता है? मैंने कहा, वो कहता है कि सिर्फ एक अल्लाह ही की इबादत करो, उसका किसी को शरीक न बनाओ और अपने बाप दादा की शिर्क की बातें छोड़ दो, और हमें नमाज पढ़ने, सच बोलने, परहेजगारी और सिला रहमी का हुक्म देता है। ये सब सुनकर फिर हरकल ने अपने तर्जमान से कहा कि अबू सुफियान से कह दे कि मैंने तुमसे उसका नसब पूछा तो तुमने कहा कि वो हमसे आली नसब है, और पैगंबर अपनी कौम में आली नसब ही भेजे जाया करते हैं। मैंने तुमसे पूछा कि दावा नबूवत की ये बात तुम्हारे अंदर इससे पहले किसी और ने भी कही थी तो तुमने जवाब दिया कि नहीं। तब मैंने अपने दिल में कहा कि अगर ये बात इससे पहले किसी और ने कही होती तो मैं समझता कि उस शख्स ने भी इसी बात की तकलीद की है जो पहले कही जा चुकी है। मैंने तुमसे पूछा कि उसके बड़ों में कोई बादशाह भी गुजरा है तो तुमने कहा कि नहीं। तो मैंने दिल में कहा कि इनके बुजुर्गों में से कोई बादशाह हुआ होगा तो कह दूंगा कि वो शख्स इस बहाने अपने आबाओ अजदाद की बादशाहत और उनका मुल्क दोबारा हासिल करना चाहता है। और मैंने तुमसे पूछा कि इस बात के कहने यानी पैगंबरी का दावा करने से पहले तुमने कभी इसको दरोग गोई का इल्ज़ाम लगाया है? तुमने कहा कि नहीं। तो मैंने समझ लिया कि जो शख्स आदमियों के साथ दरोग गोई से बचे वो अल्लाह के बारे में कैसे झूठी बात कह सकता है। और मैंने तुमसे पूछा कि बड़े लोग उसके पैरों होते हैं या कमज़ोर आदमी? तुमने कहा, कमज़ोरों ने उसकी इत्तबा की है। तो दरअसल यही लोग पैगंबरों के मुत्तबईन होते हैं। और मैंने तुमसे पूछा कि उसके साथी बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं? तुमने कहा कि वो बढ़ रहे हैं, और ईमान की कैफियत यही होती है, हत्ता कि वो कामिल हो जाता है। और मैंने तुमसे पूछा कि आया कोई शख्स उसके दीन से नाखुश होकर मुर्तिद भी हो जाता है? तुमने कहा, नहीं। तो ईमान की खासियत भी यही है, जिनके दिलों में उसकी मसरत रच बस जाए वो इससे लौटा नहीं करते। और मैंने तुमसे पूछा कि आया वो कभी अहद शिकनी करते हैं? तुमने कहा, नहीं। पैगंबरों का यही हाल होता है, वो अहद की खिलाफ वर्जी नहीं करते। और मैंने तुमसे कहा कि वो तुमसे किस चीज़ के लिए कहते हैं? तुमने कहा कि वो हमें हुक्म देते हैं कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, और तुम्हें बुतों की परस्तिश से रोकते हैं, सच बोलने और परहेजगारी का हुक्म देते हैं। लिहाजा अगर ये बातें जो तुम कह रहे हो सच हैं तो अनकरीब वो इस जगह का मालिक हो जाएगा कि जहां मेरे ये दोनों पांव हैं। मुझे मालूम था कि वो पैगंबर आने वाला है, मगर मुझे ये मालूम नहीं था कि वो तुम्हारे अंदर होगा। अगर मैं जानता कि उस तक पहुंच सकूंगा तो उससे मिलने के लिए हर तकलीफ गवारा करता। अगर मैं उसके पास होता तो उसके पाउंड होता। हरकल ने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो ख़त मंगाया जो आपने वहिया कल्बी रदियल्लाहु ताला अन्हु के ज़रिए हाकिम बसरा के पास भेजा था, और उसने वो हरकल के पास भेज दिया था। फिर इसको पढ़ा तो इसमें लिखा था, अल्लाह के नाम के साथ जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। अल्लाह के बंदे और उसके पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये ख़त है शाह रोम के लिए। उस शख्स पर सलाम हो जो हिदायत की पैरवी करे। इसके बाद मैं आपके सामने दावत इस्लाम पेश करता हूँ। अगर आप इस्लाम ले आएंगे तो दीन और दुनिया में सलामती नसीब होगी, अल्लाह आपको दोहरा सवाब देगा, और अगर आप मेरी दावत से रूगरदानी करेंगे तो आपकी रियाया का गुनाह भी आप ही पर होगा। और ऐ अहले किताब, एक ऐसी बात पर आ जाओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसां है, वो ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करें और किसी को उसका शरीक न ठहराएं, और न हम में से कोई किसी को खुदा के सिवा अपना रब बनाए।
फिर अगर वो अहले किताब इस किताब से मुंह फेर लें तो मुसलमानों, तुम इनसे कह दो कि तुम मानो या न मानो, हम एक खुदा के इताअत गुजार हैं। अबू सुफियान कहते हैं, जब हरकल ने जो कुछ कहना था कह दिया और ख़त पढ़कर फारिग हुआ तो उसके इर्द गिर्द बहुत शोर वगोगा हुआ, बहुत सी आवाज़ें उठीं और हमें बाहर निकाल दिया गया। तब मैंने अपने साथियों से कहा कि अबू कबशा के बेटे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला तो बहुत बढ़ गया, देखो तो इससे बनी असफ़र रोम का बादशाह भी डरता है। मुझे इस वक्त से इस बात का यकीन हो गया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनकरीब गालिब होकर रहेंगे, हत्ता कि अल्लाह ने मुझे मुसलमान कर दिया। रावी का बयान है कि इब्ने नातूर एलिया का हाकिम हरकल का मुसाहिब और शाम के नसारा का लाट पादरी बयान करता था कि हरकल जब एलिया आया एक दिन सुबह को परेशान उठा तो उसके दरबारियों ने दरियाफ्त किया कि आज हम आपकी हालत बदली हुई पाते हैं, क्या वजह है। इब्ने नातूर का बयान है कि हरकल नजूमी था, इल्म नजूम में वो पूरी महारत रखता था। उसने अपने हमनशीनों को बताया कि मैंने आज रात सितारों पर नज़र डाली तो देखा कि खतना करने वालों का बादशाह हमारे मुल्क पर गालिब आ गया है, भला इस ज़माने में कौन लोग खतना करते हैं। उन्होंने कहा कि यहूद के सिवा कोई खतना नहीं करता, सो इनकी वजह से परेशान न हों। सल्तनत के तमाम शहरों में ये हुक्म लिख भेजिए कि वहाँ जितने यहूदी हों सब कत्ल कर दिए जाएं। वो लोग इन्हीं बातों में मशगूल थे कि हरकल के पास एक आदमी लाया गया जिसे शाह गस्सान ने भेजा था। उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात बयान किए। जब हरकल ने सारे हालात सुन लिए तो कहा कि जाकर देखो वो खतना किए हुए है या नहीं। उन्होंने इसे देखा तो बतलाया कि वो खतना किया हुआ है। हरकल ने जब इस शख्स से अरब के बारे में पूछा तो उसने बतलाया कि वो खतना करते हैं। तब हरकल ने कहा कि यही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के बादशाह हैं जो पैदा हो चुके हैं। फिर उसने अपने एक दोस्त को रूमिया ख़त लिखा और वो भी इल्म नजूम में हरकल की तरह माहिर था। फिर वहाँ से हरकल हम्स चला गया, अभी हम्स से निकला नहीं था कि उसके दोस्त का ख़त उसके जवाब में आ गया। उसकी राय भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर के बारे में हरकल के मुआफिक थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई पैगंबर हैं। उसके बाद हरकल ने रोम के बड़े आदमियों को अपने हम्स के महल में तलब किया और इसके हुक्म से महल के दरवाज़े बंद कर लिए गए। फिर वो अपने ख़ास महल से बाहर आया और कहा, ए रोम वालो, क्या हिदायत और कामयाबी में कुछ हिस्सा तुम्हारे लिए भी है? अगर तुम अपनी सल्तनत की बका चाहते हो तो फिर इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअत कर लो और मुसलमान हो जाओ। ये सुनना था कि फिर लोग वहशी गधों की तरह दरवाज़ों की तरफ दौड़े, मगर इन्हें बंद पाया। आखिर जब हरकल ने इस बात से इनकी ये नफ़रत देखी और इनके ईमान लाने से मायूस हो गया तो कहने लगा कि इन लोगों को मेरे पास लाओ। जब वो दोबारा आए तो उसने कहा, मैंने जो बात कही थी उससे तुम्हारी दीनी पुख्तगी की आजमाइश मकसूद थी, सो वो मैंने देख ली। तब ये बात सुनकर वो सब के सब उसके सामने सजदे में गिर पड़े और इससे खुश हो गए। बिलाखिर हरकल की आखिरी हालत ये ही रही। सही बुखारी हदीस नंबर 8। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर कायम की गई है। अव्वल, गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और बेशक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना और हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। सही बुखारी हदीस नंबर 9। नबी करीम
सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान की 60 से कुछ ऊपर शाखें हैं और हया शर्म भी ईमान की एक शाख है। सही बुखारी हदीस नंबर 10। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान और हाथ से मुसलमान बचे रहें, और महाजिर वो है जो इन कामों को छोड़ दे जिनसे अल्लाह ने मना फरमाया। हदीस नंबर 11। लोगों ने पूछा या रसूलल्लाह कौन सा इस्लाम अफजल है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जिसके मानने वाले मुसलमानों की ज़ुबान और हाथ से सारे मुसलमान सलामती में रहें। सही बुखारी हदीस नंबर 12। एक दिन एक आदमी ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन सा इस्लाम बेहतर है। फरमाया ये कि तुम खाना खिलाओ और जिसको पहचानो उसको भी और जिसको न पहचानो उसको भी, अलगर्ज सबको सलाम करो। सही बुखारी हदीस नंबर 13। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से कोई शख्स ईमानदार न होगा जब तक अपने भाई के लिए वो न चाहे जो अपने नफ्स के लिए चाहता है। सही बुखारी हदीस नंबर 14। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में से कोई भी ईमानदार न होगा जब तक मैं उसके वालिद और औलाद से भी ज़्यादा उसका महबूब न बन जाऊँ। सही बुखारी हदीस नंबर 15। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से कोई शख्स ईमानदार न होगा जब तक उसके वालिद और उसकी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा उसके दिल में मेरी मोहब्बत न हो जाए। सही बुखारी हदीस नंबर 16। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया 3 खसलतें ऐसी हैं कि जिसमें ये पैदा हो जाएं उसने ईमान की मिठास को पा लिया। अव्वल ये कि अल्लाह और उसका रसूल उसके नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब बन जाएं। दूसरे ये कि वो किसी इंसान से महज अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत रखे। तीसरे ये कि वो कुफ्र में वापस लौटने को ऐसा बुरा जाने जैसा कि आग में डाले जाने को बुरा जानता है। सही बुखारी हदीस नंबर 17। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया अंसार से मोहब्बत रखना ईमान की निशानी है और अंसार से कीना रखना निफाक की निशानी है। सही बुखारी हदीस नंबर 18। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त जब आपके गिर्द सहाबा की एक जमात बैठी हुई थी फरमाया कि मुझसे बयात करो इस बात पर कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करोगे, चोरी न करोगे, जिना न करोगे, अपनी औलाद को कत्ल न करोगे और ना आमदन किसी पर कोई नाहक बहतान बांधोगे और किसी भी अच्छी बात में अल्लाह की नाफरमानी न करोगे। जो कोई तुम में इस अहद को पूरा करेगा तो इसका सवाब अल्लाह के ज़िम्मे है, और जो कोई इन बुरी बातों में से किसी का इर्तिकाब करे और इसे दुनिया में इस्लामी कानून के तहत सज़ा दे दी गई तो ये सज़ा उसके गुनाहों के लिए बदला हो जाएगी, और जो कोई इनमें से किसी बात में मुब्तला हो गया और अल्लाह ने उसके गुनाह को छुपा लिया तो फिर उसका मामला अल्लाह के हवाले है, अगर चाहे माफ़ करे और अगर चाहे सज़ा दे दे।
इबादा कहते हैं कि फिर हम सब ने इन सब बातों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयात कर ली। सही बुखारी हदीस नंबर 19। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो वक्त करीब है जब मुसलमान का सबसे उम्दा माल उसकी बकरियां होंगी, जिनके पीछे वो पहाड़ों की चोटियों और बरसाती वादियों में अपने दीन को बचाने के लिए भाग जाएगा। सही बुखारी हदीस नंबर 20। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम का हुक्म देते तो ऐसा ही काम होता जिसके करने की लोगों में ताकत होती। इस पर सहाबा किराम ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, हम लोग तो आप जैसे नहीं हैं, आप तो मासूम हैं और आपकी अल्लाह पाक ने अगली पिछली सब लग्जिशें माफ़ फरमा दी हैं, इसलिए हमें अपने से कुछ ज़्यादा इबादत करने का हुक्म फरमाइए। ये सुनकर आप नाराज़ हुए, हत्ता के खफगी आपके चेहरे मुबारक से ज़ाहिर होने लगी। फिर फरमाया कि बेशक मैं तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरता हूँ और तुम सबसे ज़्यादा उसे जानता हूँ, बस तुम मुझसे बढ़कर इबादत नहीं कर सकते। सही बुखारी हदीस नंबर 21। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स में ये तीन बातें होंगी वो ईमान का मज़ा पा लेगा। एक ये कि वो शख्स जिसे अल्लाह और उसका रसूल इनके माँ सिवा से ज़्यादा अजीज हों, और दूसरे ये कि जो किसी बंदे से महज अल्लाह ही के लिए मोहब्बत करे, और तीसरी बात ये कि जिसे अल्लाह ने कुफ्र से निजात दी हो फिर दोबारा कुफ्र इख्तियार करने को वो ऐसा बुरा समझे जैसा आग में गिर जाने को बुरा जानता है। सही बुखारी हदीस नंबर 22। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और दोज़खी दोज़ख में दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह पाक फरमाएगा, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो उसको भी दोज़ख से निकाल लो। तब ऐसे लोग दोज़ख से निकाल लिए जाएंगे और वो जलकर कोयले की तरह सियाह हो चुके होंगे, फिर ज़िंदगी की नहर में या बारिश के पानी में डाले जाएंगे। उस वक्त वो दाने की तरह उगाएंगे जिस तरह नदी के किनारे दाने उगाते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि दाना जर्दी माइल पेच दर पेच निकलता है। सही बुखारी हदीस नंबर 23। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, मैं एक वक्त सो रहा था, मैंने ख्वाब में देखा कि लोग मेरे सामने पेश किए जा रहे हैं और वो कुर्ते पहने हुए हैं, किसी का कुर्ता सीने तक है और किसी का उससे नीचा है। फिर मेरे सामने उमर बिन खत्ताब लाए गए, उनके बदन पर जो कुर्ता था उसे वो घसीट रहे थे, यानी उनका कुर्ता ज़मीन तक नीचा था। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, इसकी क्या ताबीर है। आपने फरमाया कि इससे दीन मुराद है। सही बुखारी हदीस नंबर 24। एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी शख्स के पास से गुजरे, इस हाल में कि वो अपने एक भाई से कह रहे थे कि तुम इतनी शर्म क्यों करते हो। आपने उस अंसारी से फरमाया कि इसको इसके हाल पर रहने दो, क्योंकि हया भी ईमान ही का एक हिस्सा है। सही बुखारी हदीस नंबर 25। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया गया है कि लोगों से जंग करूं, उस वक्त तक कि वो इस बात का इकरार कर लें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज अदा करने लगें और ज़कात दें। जिस वक्त वो ये करने लगेंगे तो मुझसे अपने जानो माल को महफूज कर लेंगे सिवाय इस्लाम के हक के। रहा उनके दिल का हाल तो उनका हिसाब अल्लाह के जिम्मे है। सही बुखारी हदीस नंबर 26। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया कि कौन सा अमल सबसे अफजल है। फरमाया, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना। कहा गया, इसके बाद कौन सा? आपने फरमाया कि अल्लाह की राह में जहाद करना। कहा गया, फिर क्या है? आपने फरमाया, हज मबरूर। सही बुखारी हदीस नंबर 27। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लोगों को कुछ अतिया दिया और साथ वहाँ मौजूद थे। वो कहते हैं कि रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से एक शख्स को कुछ न दिया, हालांकि वो उनमें मुझे सबसे ज़्यादा पसंद था। मैंने कहा, हुजूर, आपने फलां को कुछ न दिया, मैं उसे मोमिन गुमान करता हूँ। आपने फरमाया, मोमिन या मुसलमान? मैं थोड़ी देर चुप रहकर फिर पहली बात दोहराने लगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दोबारा वही जवाब दिया। फिर आपने फरमाया कि ऐ साद, बावजूद ये कि एक शख्स मुझे ज़्यादा अजीज है, फिर भी मैं उसे नज़रअंदाज करके किसी और दूसरे को इस खौफ की वजह से ये माल देता हूँ कि वो अपनी कमज़ोरी की वजह से इस्लाम से फिर जाए और अल्लाह उसे आग में औंधा डाल दे। सही बुखारी हदीस नंबर 28। एक आदमी ने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कौन सा इस्लाम बेहतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू खाना खिलाए और हर शख्स को सलाम करे, खाह उसको तू जानता हो या न जानता हो। सही बुखारी हदीस नंबर 29। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे दोज़ख दिखलाई गई तो उसमें ज़्यादातर औरतें थीं जो कुफ्र करती हैं। कहा गया, हुजूर, क्या वो अल्लाह के साथ कुफ्र करती हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खावंद की नाशुक्री करती हैं और एहसान की नाशुक्री करती हैं। अगर तुम उम्र भर इनमें से किसी के साथ एहसान करते रहो, फिर तुम्हारी तरफ से कभी कोई इनके ख्याल में नागवारी की बात हो जाए तो फौरन कह उठेगी कि मैंने कभी भी तुझसे कोई भलाई नहीं देखी। सही बुखारी हदीस नंबर 30। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम फरमाते थे, जब दो मुसलमान अपनी अपनी तलवारें लेकर भिड़ जाएं तो कातिल और मक्तूल दोनों दोज़खी हैं। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह, कातिल तो खैर ज़रूर दोज़खी होना चाहिए, मक्तूल क्यों? फरमाया, वो भी अपने साथी को मार डालने की हिर्स रखता था, मौका पाता तो वो उसे ज़रूर कत्ल कर देता, दिल के अज़्म समीम पर वो दोज़खी हुआ। सही बुखारी हदीस नंबर 31। अबू ज़र एक जोड़ा पहने हुए थे और उनका ग़ुलाम भी जोड़ा पहने हुए था। सबब दरियाफ्त किया गया तो कहने लगे कि मैंने एक शख्स यानी ग़ुलाम को बुरा भला कहा था और उसकी माँ की गैरत दिलाई यानी गाली दी, तो रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मालूम करके मुझसे फरमाया, ऐ अबू ज़र, तूने उसे माँ के नाम से गैरत दिलाई है, बेशक तुझमें अभी कुछ ज़माना जाहिलियत का असर बाकी है। याद रखो, मातहत लोग तुम्हारे भाई हैं, अल्लाह ने अपनी किसी मसलहत की बिना पर उन्हें तुम्हारे कब्ज़े में दे रखा है, तो जिसके मातहत उसका कोई भाई हो तो उसको भी वही खिलाए जो आप खाता है और वो कपड़ा उसे पहनाए जो आप पहनता है, और उनको इतने काम की तकलीफ़ न दो कि इनके लिए मुश्किल हो जाए, और अगर कोई सख्त काम डालो तो तुम खुद भी उनकी मदद करो। सही बुखारी
حدیث نمبر 32. جب سورہ انعام کی یہ آیت اتری, جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں گناہوں کی آمیزش نہیں کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے کہا, یا رسول اللہ, یہ تو بہت ہی مشکل ہے, ہم میں کون ایسا ہے جس نے گناہ نہیں کیا؟ تب اللہ پاک نے سورہ لقمان کی یہ آیت اتاری کہ بے شک شرک بڑا ظلم ہے. صحیح بخاری, حدیث نمبر 33. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, منافق کی علامتیں 3 ہیں, جب بات کرے جھوٹ بولے, جب وعدہ کرے اس کے خلاف کرے, اور جب اس کو امین بنایا جائے تو خیانت کرے. صحیح بخاری, حدیث نمبر 34. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 عادتیں جس کسی میں ہوں تو وہ خالص منافق ہے, اور جس کسی میں ان 4 میں سے 1 عادت ہو تو وہ بھی نفاق ہی ہے جب تک اسے نہ چھوڑ دے. وہ یہ ہیں, جب اسے امین بنایا جائے تو امانت میں خیانت کرے, اور بات کرتے وقت جھوٹ بولے, اور جب کسی سے عہد کرے تو اسے پورا نہ کرے, اور جب کسی سے لڑے تو گالیوں پر اتر آئے. صحیح بخاری, حدیث نمبر 35. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص شب قدر ایمان کے ساتھ محض ثواب آخرت کے لیے ذکر و عبادت میں گزارے, اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. صحیح بخاری, حدیث نمبر 36. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلا, اللہ اس کا ضامن ہو گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اس کو میری ذات پر یقین اور میرے پیغمبروں کی تصدیق نے اس سرفروشی کے لیے گھر سے نکالا ہے. میں اس بات کا ضامن ہوں کہ یا تو اس کو واپس کر دوں ثواب اور مال غنیمت کے ساتھ, یا شہید ہونے کے بعد جنت میں داخل کر دوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور اگر میں اپنی امت پر اس کام کو دشوار نہ سمجھتا تو لشکر کا ساتھ نہ چھوڑتا, اور میری خواہش ہے کہ اللہ کی راہ میں مارا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر مارا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر مارا جاؤں. صحیح بخاری, حدیث نمبر 37. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو کوئی رمضان میں راتوں کو ایمان رکھ کر اور ثواب کے لیے عبادت کرے, اس کے اگلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. صحیح بخاری, حدیث نمبر 38. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے رمضان کے روزے ایمان اور خالص نیت کے ساتھ رکھے, اس کے پچھلے گناہ بخش دیے گئے. صحیح بخاری, حدیث نمبر 39. آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک دین آسان ہے, اور جو شخص دین میں سختی اختیار کرے گا تو دین اس پر غالب آ جائے گا اور اس کی سختی نہ چل سکے گی. بس اس لیے اپنے عمل میں پختگی اختیار کرو, اور جہاں تک ممکن ہو میانہ روی برتو, اور خوش ہو جاؤ کہ اس طرز عمل سے تم کو دورین کے فوائد حاصل ہوں گے, اور صبح اور دوپہر اور شام اور کسی قدر رات میں عبادت سے مدد حاصل کرو. نماز 5 وقتہ بھی مراد ہو سکتی ہے کہ پابندی سے ادا کرو. صحیح بخاری, حدیث نمبر 40. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو پہلے اپنی نانہال اترے جو انصار تھے, اور وہاں آپ نے 16 یا 17 ماہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی, اور آپ کی خواہش تھی کہ آپ کا قبلہ بیت اللہ کی طرف ہو. جب بیت اللہ کی طرف نماز پڑھنے کا حکم ہو گیا
तो सबसे पहली नमाज जो आपने बैतुल्लाह की तरफ पढ़ी असर की नमाज थी। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लोगों ने भी नमाज पढ़ी। फिर आपके साथ नमाज पढ़ने वालों से एक आदमी निकला और उसका मस्जिद बनी हारिसा की तरफ गुजर हुआ तो वो लोग रुकू में थे। वो बोला कि मैं अल्लाह की गवाही देता हूँ कि मैंने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्के की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी है। ये सुनकर वो लोग उसी हाल में बैतुल्लाह की तरफ घूम गए। और जब रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुकद्दस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा करते थे यहूदी और ईसाई खुश होते थे। मगर जब आपने बैतुल्लाह की तरफ मुंह फेर लिया तो उन्हें यह अमर नागवार हुआ। जुहैर एक रावी कहते हैं कि हमसे अबू इसहाक ने बरा से यह हदीस भी नकल की है कि क़िबला की तब्दीली से पहले कुछ मुसलमान इंतकाल कर चुके थे तो हमें यह मालूम न हो सका कि उनकी नमाजों के बारे में क्या कहें। तब अल्लाह ने यह आयत नाजिल की, वमा कान अल्लाहु लियुदीआ ईमानकुम, सूरह बकरा आयत नंबर 143, सही बुखारी हदीस नंबर 41। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब एक बंदा मुसलमान हो जाए और उसका इस्लाम उम्दा हो, यकीन व खलूस के साथ हो, तो अल्लाह उसके गुनाह को जो उसने इस इस्लाम लाने से पहले किया मुआफ़ फरमा देता है और अब इसके बाद के लिए बदला शुरू हो जाता है, यानी एक नेकी के एवज़ 10 गुना से लेकर 700 गुना तक सवाब और एक बुराई का इसी बुराई के मुताबिक बदला दिया जाता है। मगर ये कि अल्लाह ताला उस बुराई से भी दरगुजर करे और उसे भी माफ़ फरमा दे, ये भी उसके लिए आसान है। सही बुखारी हदीस नंबर 42। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स जब अपने इस्लाम को उम्दा बना ले, यानी निफाक और रिया से पाक कर ले, तो हर नेक काम जो वो करता है उसके एवज़ 10 से लेकर 700 गुना तक नेकियां लिखी जाती हैं और हर बुरा काम जो करता है तो वो उतना ही लिखा जाता है जितना कि उसने किया है। सही बुखारी हदीस नंबर 43। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के पास आए। उस वक्त एक औरत हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के पास बैठी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया, ये कौन है? अर्ज़ किया, फ़लाँ औरत, और इसकी नमाज के इश्तियाक और पाबंदी का ज़िक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठहर जाओ, सुन लो कि तुम पर उतना ही अमल वाजिब है जितने अमल की तुम्हारे अंदर ताकत है। अल्लाह की कसम, सवाब देने से अल्लाह नहीं उकताता, मगर तुम अमल करते करते उकता जाओगे। और अल्लाह को दीन का वही अमल ज़्यादा पसंद है जिसकी हमेशा पाबंदी की जा सके और इंसान बग़ैर उकताए इसे अंजाम दे। सही बुखारी हदीस नंबर 44। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने ला इलाहा इल्लल्लाह कह लिया और उसके दिल में जो बराबर भी ईमान है तो वो एक ना एक दिन दोज़ख़ से ज़रूर निकलेगा, और दोज़ख़ से वो शख्स भी ज़रूर निकलेगा जिसने कलमा पढ़ा और उसके दिल में गेहूं के दाने बराबर खैर है, और दोज़ख़ से वो भी निकलेगा जिसने कलमा पढ़ा और उसके दिल में एक ज़र्रा बराबर भी खैर है। सही बुखारी हदीस नंबर 45। एक यहूदी ने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, तुम्हारी किताब क़ुरान में एक आयत है जिसे तुम पढ़ते हो, अगर वो हम यहूदियों पर नाजिल होती तो हम इसके नज़ूल के दिन को यौम ईद बना लेते। आपने पूछा वो कौन सी आयत है? उसने जवाब दिया, सूरह माईदा की आयत कि आज मैंने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया,
और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम पसंद किया। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि हम इस दिन और इस मकाम को खूब जानते हैं। जब ये आयत रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात में जुमे के दिन खड़े हुए थे। सही बुखारी हदीस नंबर 46। तलहा बिन उबैदुल्लाह कहते थे कि नजद वालों में से एक शख्स आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। सर परेशान यानी बाल बिखरे हुए थे। हम उसकी आवाज़ की बिन बिनाहट सुनते थे और हम समझ नहीं पा रहे थे कि वो क्या कह रहा है। यहाँ तक कि वो नज़दीक आन पहुँचा, जब मालूम हुआ कि वो इस्लाम के बारे में पूछ रहा है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम दिन रात में 5 नमाजें पढ़ना है। उसने कहा, बस इसके सिवा तो और कोई नमाज मुझ पर नहीं। आपने फरमाया, नहीं, मगर तू नफिल पढ़े तो और बात है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और रमज़ान के रोज़े रखना। उसने कहा, और तो कोई रोज़ा मुझ पर नहीं है। आपने फरमाया, नहीं, मगर तू नफिल रोज़े रखे तो और बात है। तलहा ने कहा, और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ज़कात का बयान किया। वो कहने लगा कि बस और कोई सदका मुझ पर नहीं है। आपने फरमाया, नहीं, मगर ये कि तू नफिल सदका दे तो और बात है। फिर वो शख्स पीठ मोड़ कर चला गया। यूं कहता जाता था, कसम खुदा की, मैं ना इससे बढ़ाऊँगा ना घटाऊँगा। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये सच्चा है तो अपनी मुराद को पहुँच गया। सही बुखारी हदीस नंबर 47। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई ईमान रखकर और सवाब की नियत से किसी मुसलमान के जनाजे के साथ जाए और नमाज और दफन से फरागत होने तक उसके साथ रहे, तो वो 2 किरात सवाब लेकर लौटेगा। हर किरात इतना बड़ा होगा जैसे ओहद का पहाड़। और जो शख्स जनाजे पर नमाज पढ़कर दफन से पहले लौट जाए, तो वो 1 किरात सवाब लेकर लौटेगा। सही बुखारी हदीस नंबर 48। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान को गाली देने से आदमी फासिक हो जाता है और मुसलमान से लड़ना कुफ्र है। सही बुखारी हदीस नंबर 49। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से निकले, लोगों को शबे कद्र बताना चाहते थे, वो कौन सी रात है। इतने में 2 मुसलमान आपस में लड़ पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तो इसलिए बाहर निकला था कि तुमको शबे कद्र बतलाऊं, और फलां फलां आदमी लड़ पड़े तो वो मेरे दिल से उठा ली गई, और शायद इसी में कुछ तुम्हारी बेहतरी हो। तो अब ऐसा करो कि शबे कद्र को रमज़ान की 27वीं, 29वीं और 25वीं रात में ढूंढा करो। सही बुखारी हदीस नंबर 50। एक दिन आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में तशरीफ़ फरमा थे कि आपके पास एक शख्स आया और पूछने लगा कि ईमान किसे कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान ये है कि तुम अल्लाह पाक के वजूद और उसकी वहदानियत पर ईमान लाओ, और उसके फरिश्तों के वजूद पर, और उस अल्लाह की मुलाकात के बरहक होने पर, और उसके रसूलों के बरहक होने पर, और मरने के बाद दोबारा उठने पर ईमान लाओ। फिर उसने पूछा कि इस्लाम क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जवाब दिया कि इस्लाम ये है कि तुम खालिस अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना बनाओ, और नमाज कायम करो, और ज़कात फ़र्ज़ अदा करो, और रमज़ान के रोज़े रखो। फिर उसने एहसान के मुतालिक पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम उसे देख रहे हो। अगर ये दर्जा ना हासिल हो तो फिर ये तो समझो कि वो तुमको देख रहा है।
फिर उसने पूछा कि क़यामत कब आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके बारे में जवाब देने वाला पूछने वाले से कुछ ज़्यादा नहीं जानता, अलबत्ता मैं तुम्हें उसकी निशानियां बतला सकता हूँ। वो ये हैं कि जब लौंडी अपने आका को जनेगी और जब सियाह ऊँटों के चराने वाले देहाती लोग तरक्की करते करते मकानात की तामीर में एक दूसरे से बाजी ले जाने की कोशिश करेंगे। याद रखो, क़यामत का इल्म इन पांच चीज़ों में है जिनको अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत पढ़ी कि अल्लाह ही को क़यामत का इल्म है कि वो कब होगी। फिर वो पूछने वाला पीठ फेर कर जाने लगा। आपने फरमाया कि इसे वापस बुला कर लाओ। लोग दौड़ पड़े मगर वो कहीं नज़र नहीं आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे जो लोगों को उनका दीन सिखाने आए थे। सही बुखारी हदीस नंबर 51। हरकल शाह रोम ने अबू सुफियान से कहा, मैंने तुमसे पूछा था कि इस रसूल के मानने वाले बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं। तूने जवाब में बतलाया कि वो बढ़ रहे हैं। ठीक है, ईमान का यही हाल रहता है यहाँ तक कि वो पूरा हो जाए। और मैंने तुझसे पूछा था कि कोई उसके दीन में आकर फिर उसको बुरा जानकर फिर जाता है। तूने कहा नहीं, और ईमान का यही हाल है, जब उसकी खुशी दिल में समा जाती है तो फिर उसको कोई बुरा नहीं समझ सकता। सही बुखारी हदीस नंबर 52। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, हलाल खुला हुआ है और हराम भी खुला हुआ है, और इन दोनों के दरमियान बाज़ चीज़ें शुबे की हैं जिनको बहुत लोग नहीं जानते कि हलाल हैं या हराम। फिर जो कोई शुबे की चीज़ों से भी बच गया उसने अपने दीन और इज्जत को बचा लिया, और जो कोई इन शुबे की चीज़ों में पड़ गया उसकी मिसाल उस चरवाहे की है जो शाही महफूज चरागाह के आसपास अपने जानवरों को चराए। वो करीब है कि कभी उस चरागाह के अंदर घुस जाए और शाही मुजरिम फरार पाए। सुन लो, हर बादशाह की एक चरागाह होती है। अल्लाह की चरागाह उसकी ज़मीन पर हराम चीज़ें हैं, बस इनसे बचो। और सुन लो, बदन में एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त होगा सारा बदन दुरुस्त होगा, और जहाँ बिगड़ा सारा बदन बिगड़ गया। सुन लो, वो टुकड़ा आदमी का दिल है। सही बुखारी हदीस नंबर 53। अब्दुल कैस का वफ़द जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आपने पूछा कि ये कौन सी कौम के लोग हैं या ये वफ़द कहाँ का है। उन्होंने कहा कि रबिया ख़ानदान के लोग हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरहबा इस कौम को या इस वफ़द को ना जलील होने वाले ना शर्मिंदा होने वाले, यानी उनका आना बहुत खूब है। वो कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपकी खिदमत में सिर्फ इन हुर्मत वाले महीनों में आ सकते हैं, क्योंकि हमारे और आपके दरमियान मुजर के काफिरों का कबीला आबाद है। बस आप हमको एक ऐसी कतई बात बतला दीजिए जिसकी खबर हम अपने पिछले लोगों को भी कर दें जो यहाँ नहीं आए, और इस पर अमल दरामद करके हम जन्नत में दाखिल हो जाएं। और उन्होंने आपसे अपने बर्तनों के बारे में भी पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको चार बातों का हुक्म और चार किस्म के बर्तनों को इस्तेमाल में लाने से मना फरमाया। उनको हुक्म दिया कि एक अकेले खुदा पर ईमान लाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि जानते हो एक अकेले अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब क्या है। उन्होंने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल ही को मालूम है। आपने फरमाया कि इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सच्चे रसूल हैं, और नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना और रमज़ान के रोज़े रखना, और माल गनीमत से जो मिले
उसका पांचवां हिस्सा मुसलमानों के बैतुल माल में दाखिल करना और चार बर्तनों के इस्तेमाल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना फरमाया। सब्ज लाखी मर्तबान से और कद्दू के बनाए हुए बर्तन से, लकड़ी के खोदे हुए बर्तन से और रोगनी बर्तन से, और फरमाया कि इन बातों को हिफ्ज कर लो और उन लोगों को भी बतला देना जो तुमसे पीछे हैं और यहाँ नहीं आए हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 54। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमल नियत ही से सही होते हैं या नियत ही के मुताबिक उनको बदला मिलता है, और हर आदमी को वही मिलेगा जो नियत करेगा। बस जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए हिजरत करे और उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ होगी, और जो कोई दुनिया कमाने के लिए या किसी औरत से शादी करने के लिए हिजरत करेगा तो उसकी हिजरत उन्हीं कामों के लिए होगी। सही बुखारी हदीस नंबर 55। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदमी सवाब की नियत से अपने अहलो आयाल पर खर्च करे बस वो भी उसके लिए सदका है। सही बुखारी हदीस नंबर 56। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक तू जो कुछ खर्च करे और उससे तेरी नियत अल्लाह की रजा हासिल करनी हो तो तुझको उसका सवाब मिलेगा, यहाँ तक के उस पर भी जो तू अपनी बीवी के मुंह में डाले। सही बुखारी हदीस नंबर 57। जरीर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने नमाज कायम करने और ज़कात अदा करने और हर मुसलमान की खैरख्वाही करने पर बेअत की। सही बुखारी हदीस नंबर 58। जिस दिन मुगीरा बिन शोबा हाकिम कूफा का इंतकाल हुआ तो जरीर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु खुतबे के लिए खड़े हुए और अल्लाह की तारीफ और खूबी बयान की और कहा, तुमको अकेले अल्लाह का डर रखना चाहिए, उसका कोई शरीक नहीं, और तहम्मुल और इत्मीनान से रहना चाहिए उस वक्त तक कि कोई दूसरा हाकिम तुम्हारे ऊपर आए, और वो अभी आने वाला है। फिर फरमाया कि अपने मरने वाले हाकिम के लिए दुआए मगफिरत करो, क्योंकि वो मुगीरा भी माफ़ी को पसंद करता था। फिर कहा कि इसके बाद तुमको मालूम होना चाहिए कि मैं एक दफ़ा आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और मैंने अर्ज़ किया कि मैं आपसे इस्लाम पर बेअत करता हूँ। आपने मुझसे हर मुसलमान की खैरख्वाही के लिए शर्त की, बस मैंने इस शर्त पर आपसे बेअत कर ली। बस उस मस्जिद के रब की कसम कि मैं तुम्हारा खैरख्वाह हूँ। फिर इस्तग़फार किया और मिंबर से उतर आए। सही बुखारी हदीस नंबर 59। एक बार आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में बैठे हुए उनसे बातें कर रहे थे, इतने में एक देहाती आपके पास आया और पूछने लगा कि क़यामत कब आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गुफ्तगू में मसरूफ़ रहे। बाज़ लोग जो मजलिस में थे कहने लगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देहाती की बात सुनी लेकिन पसंद नहीं की, और बाज़ कहने लगे कि नहीं, बल्कि आपने उसकी बात सुनी ही नहीं। जब आप अपनी बातें पूरी कर चुके तो मैं समझता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं फरमाया, वो क़यामत के बारे में पूछने वाला कहाँ गया? उस देहाती ने कहा, हुजूर मैं मौजूद हूँ। आपने फरमाया कि जब अमानत ईमानदारी दुनिया से उठ जाए तो क़यामत कायम होने का इंतज़ार कर। उसने कहा, ईमानदारी उठने का क्या मतलब है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हुकूमत के कारोबार नालायक लोगों को सौंप दिए जाएं तो क़यामत का इंतज़ार कर। सही बुखारी हदीस नंबर 60। अब्दुल्ला बिन उमरों ने कहा कि एक सफ़र में जो हमने किया था, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे पीछे रह गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे उस वक्त मिले जब असर की नमाज का वक्त आन पहुंचा था। हम जल्दी जल्दी वुजू कर रहे थे, बस पाँव को खूब धोने के बदल
हम यूं ही सा धो रहे थे। ये हाल देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज से पुकारा, देखो एड़ियों की खराबी दोजख से होने वाली है। दो या तीन बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं ही बुलंद आवाज से फरमाया। सही बुखारी हदीस नंबर 60, सही बुखारी हदीस नंबर 61। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरख्तों में एक दरख्त ऐसा है कि उसके पत्ते नहीं झड़ते, और मुसलमान की मिसाल उसी दरख्त की सी है, बताओ वो कौन सा दरख्त है। ये सुनकर लोगों का ख्याल जंगल की तरफ दौड़ा। अब्दुल्ला रदिल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मेरे दिल में आया कि वो खजूर का दरख्त है, मगर मैं अपनी कमसनी की शर्म से न बोला। आखिर सहाबा ने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि वो कौन सा दरख्त है, आपने फरमाया वो खजूर का दरख्त है। सही बुखारी हदीस नंबर 62। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरख्तों में से एक दरख्त ऐसा है कि उसके पत्ते नहीं झड़ते, और मुसलमान की भी यही मिसाल है, बतलाओ वो कौन सा दरख्त है। ये सुनकर लोगों के ख्यालात जंगल के दरख्तों में चले गए। अब्दुल्लाह ने कहा कि मेरे दिल में आया कि बतला दूं कि वो खजूर का दरख्त है, लेकिन वहाँ बहुत बुजुर्ग मौजूद थे, इसलिए मुझको शर्म आई। आखिर सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आप ही बयान फरमा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि वो खजूर का दरख्त है। सही बुखारी हदीस नंबर 63। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम एक बार मस्जिद में बैठे हुए थे, इतने में एक शख्स ऊंट पर सवार होकर आया और ऊंट को मस्जिद में बिठाकर बांध दिया। फिर पूछने लगा, भाइयों तुम लोगों में मोहम्मद कौन से हैं। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त लोगों में तकिया लगाए बैठे हुए थे। हमने कहा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सफ़ेद रंग वाले बुजुर्ग हैं जो तकिया लगाए हुए तशरीफ़ फरमा हैं। तब वो आपसे मुखातिब हुआ कि आए अब्दुल मुत्तलिब के फर्जंद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। वो बोला, मैं आपसे कुछ दीनी बातें दरियाफ्त करना चाहता हूँ, और ज़रा सख्ती से भी पूछूंगा तो आप अपने दिल में बुरा ना मानिएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, जो तुम्हारा दिल चाहे पूछो। तब उसने कहा कि मैं आपके रब और अगले लोगों के रब तबारक व तआला की कसम देकर पूछता हूँ, क्या आपको अल्लाह ने दुनिया के सब लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। फिर उसने कहा, मैं आपको अल्लाह की कसम देता हूँ, क्या अल्लाह ने आपको रात दिन में 5 नमाजें पढ़ने का हुक्म फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। फिर कहने लगा, मैं आपको अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ कि क्या अल्लाह ने आपको ये हुक्म दिया है कि साल भर में इस महीने रमज़ान के रोज़े रखो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। फिर कहने लगा, मैं आपको अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ कि क्या अल्लाह ने आपको यह हुक्म दिया है कि आप हम में से जो मालदार लोग हैं उनसे ज़कात वसूल करके हमारे मोहताजों में बांट दिया करें। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ या मेरे अल्लाह। तब वो शख्स कहने लगा, जो हुक्म आप अल्लाह के पास से लाए हैं मैं उन पर ईमान लाया, और मैं अपनी कौम के लोगों का जो यहाँ नहीं आए हैं भेजा हुआ तहकीक हाल के लिए आया हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 64। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को अपना एक ख़त देकर भेजा और उसे ये हुक्म दिया कि इसे हाकिम बहरैन के पास ले जाए। बहरैन के हाकिम ने वो ख़त कसरा शाह ईरान के पास भेज दिया। जिस वक्त उसने वो ख़त पढ़ा तो चाख कर डाला। रावी कहते हैं, और मेरा ख्याल है कि इब्ने मुसैब ने इसके बाद मुझसे कहा
کہ اس واقعے کو سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایران کے لیے بدعا کی کہ وہ بھی چاک شدہ خط کی طرح ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 65۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بادشاہ کے نام دعوت اسلام دینے کے لیے ایک خط لکھا یا لکھنے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ وہ بغیر مہر کے خط نہیں پڑھتے، یعنی بے مہر کے خط کو مستند نہیں سمجھتے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس میں محمد الرسول اللہ کندہ تھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 66۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے کہ تین آدمی وہاں آئے، ان میں سے دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچ گئے اور ایک واپس چلا گیا۔ پھر وہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد ان میں سے ایک نے جب مجلس میں ایک جگہ کچھ گنجائش دیکھی تو وہاں بیٹھ گیا اور دوسرا اہل مجلس کے پیچھے بیٹھ گیا اور تیسرا جو تھا وہ لوٹ گیا۔ تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گفتگو سے فارغ ہوئے تو صحابہ رضی اللہ عنہم سے فرمایا، کیا تمہیں تین آدمیوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ تو سنو، ان میں سے ایک نے اللہ سے پناہ چاہی، اللہ نے اسے پناہ دی، اور دوسرے کو شرم آئی تو اللہ بھی اس سے شرمایا کہ اسے بھی بخش دیا، اور تیسرے شخص نے منہ موڑا، اللہ نے بھی اس سے منہ موڑ لیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 67۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اونٹ پر بیٹھے ہوئے تھے اور ایک شخص نے اس کی نکیل تھام رکھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، آج یہ کون سا دن ہے؟ ہم خاموش رہے حتیٰ کہ ہم سمجھے کہ آج کے دن کا آپ کوئی دوسرا نام اس کے نام کے علاوہ تجویز فرمائیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا آج قربانی کا دن نہیں ہے؟ ہم نے عرض کیا، بے شک۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کون سا مہینہ ہے؟ ہم اس پر بھی خاموش رہے اور یہی سمجھے کہ اس مہینے کا بھی آپ اس کے نام کے علاوہ کوئی دوسرا نام تجویز فرمائیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا یہ ذوالحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ ہم نے عرض کیا، بے شک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو یقیناً تمہاری جانیں اور تمہارے مال اور تمہاری آبرو تمہارے درمیان اسی طرح حرام ہیں جس طرح آج کے دن کی حرمت تمہارے اس مہینے اور اس شہر میں ہے۔ پس جو شخص حاضر ہے اسے چاہیے کہ غائب کو یہ بات پہنچا دے، کیونکہ ایسا ممکن ہے کہ جو شخص یہاں موجود ہے وہ ایسے شخص کو یہ خبر پہنچائے جو اس سے زیادہ یاد رکھنے والا ہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 68۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت فرمانے کے لیے کچھ دن مقرر کر دیے تھے، اس ڈر سے کہ کہیں ہم کبھی دخاتر نہ ہو جائیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 69۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آسانی کرو اور سختی نہ کرو، اور خوش کرو اور نفرت نہ دلاؤ۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 70۔ عبداللہ ابن مسعود ہر جمعرات کے دن لوگوں کو وعظ سنایا کرتے تھے۔ ایک آدمی نے ان سے کہا، اے ابو عبد الرحمن، میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیں ہر روز وعظ سنایا کرو۔ انہوں نے فرمایا، تو سن لو کہ مجھے اس امر سے کوئی چیز مانے ہے تو یہ کہ میں یہ بات پسند نہیں کرتا کہ کہیں تم تنگ نہ ہو جاؤ، اور میں وعظ میں تمہاری فرصت کا وقت تلاش کیا کرتا ہوں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خیال سے کہ ہم کبھی دخاتر نہ ہو جائیں وعظ کے لیے ہمارے اوقات فرصت کا خیال رکھتے تھے۔ صحیح بخاری
حدیث نمبر 71. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے ساتھ اللہ تعالی بھلائی کا ارادہ کرے اسے دین کی سمجھ عنایت فرما دیتا ہے، اور میں تو محض تقسیم کرنے والا ہوں، دینے والا تو اللہ ہی ہے، اور یہ امت ہمیشہ اللہ کے حکم پر قائم رہے گی، اور جو شخص ان کی مخالفت کرے گا انہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا یہاں تک کہ اللہ کا حکم قیامت آ جائے اور یہ عالم فنا ہو جائے. صحیح بخاری حدیث نمبر 72. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجور کا ایک گابھا لایا گیا. اسے دیکھ کر آپ نے فرمایا کہ درختوں میں ایک درخت ایسا ہے اس کی مثال مسلمان کی طرح ہے. ابن عمر کہتے ہیں کہ یہ سن کر میں نے ارادہ کیا کہ عرض کروں کہ وہ درخت کھجور کا ہے، مگر چونکہ میں سب میں چھوٹا تھا اس لیے خاموش رہا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی فرمایا کہ وہ کھجور ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 73. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ حسد صرف دو باتوں میں جائز ہے، ایک تو اس شخص کے بارے میں جسے اللہ نے دولت دی ہو اور وہ اس دولت کو راہ حق میں خرچ کرنے پر بھی قدرت رکھتا ہو، اور ایک اس شخص کے بارے میں جسے اللہ نے حکمت کی دولت سے نوازا ہو اور وہ اس کے ذریعے سے فیصلہ کرتا ہو اور لوگوں کو اس حکمت کی تعلیم دیتا ہو. صحیح بخاری حدیث نمبر 74. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی ایک جماعت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں ایک شخص آیا اور اس نے آپ سے پوچھا، کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں کوئی آپ سے بڑھ کر عالم موجود ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، نہیں. اس پر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی کہ ہاں، ہمارا بندہ خضر ہے جس کا علم تم سے زیادہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دریافت کیا کہ خضر علیہ السلام سے ملنے کی کیا صورت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ایک مچھلی کو ان سے ملاقات کی علامت قرار دیا اور ان سے کہہ دیا کہ جب تم اس مچھلی کو گم کر دو تو واپس لوٹ جاؤ، تب خضر سے تمہاری ملاقات ہوگی. تب موسیٰ علیہ السلام چلے اور دریا میں مچھلی کی علامت تلاش کرتے رہے. اس وقت ان کے ساتھی نے کہا، جب ہم پتھر کے پاس تھے کیا آپ نے دیکھا تھا؟ میں اس وقت مچھلی کا کہنا بھول گیا اور شیطان ہی نے مجھے اس کا ذکر بھلا دیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اسی مقام کی ہمیں تلاش تھی. تب وہ اپنے نشانات قدم پر پچھلے پاؤں باتیں کرتے ہوئے لوٹے. وہاں انہوں نے خضر علیہ السلام کو پایا. پھر ان کا وہی قصہ ہے جو اللہ نے اپنی کتاب قرآن میں بیان کیا ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 75. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے سینے سے لگا لیا اور دعا دیتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ، اسے علم کتاب قرآن عطا فرمائیو. صحیح بخاری حدیث نمبر 76. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں ایک مرتبہ گدھی پر سوار ہو کر چلا. اس زمانے میں مائیں بلوغ کے قریب تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منا میں نماز پڑھ رہے تھے اور آپ کے سامنے دیوار کی آڑ نہ تھی، تو میں بعض صفوں کے سامنے سے گزرا اور گدھی کو چھوڑ دیا. وہ چرنے لگی جبکہ میں صف میں شامل ہو گیا، مگر کسی نے مجھے اس بات پر ٹوکا نہیں. صحیح بخاری حدیث نمبر 77. محمود بن ربی فرماتے ہیں کہ مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ڈول سے منہ میں پانی لے کر میرے چہرے پر کلی فرمائی اور میں اس وقت 5 سال کا تھا.
सही बुखारी हदीस नंबर 78। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बार हज़रत मूसा अलैहि सलाम बनी इसराइल की एक जमात में थे कि इतने में एक शख्स आया और कहने लगा, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में आपसे भी बढ़कर कोई आलम मौजूद है? हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने फरमाया कि नहीं। तब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहि सलाम पर वही नाजिल की कि हाँ, हमारा बंदा खिज़र इल्म में तुमसे बढ़कर है। तो हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने उनसे मिलने की राह दरियाफ्त की। उस वक्त अल्लाह ताला ने उनसे मुलाकात के लिए मछली को निशानी करार दिया और इनसे कह दिया कि जब तुम मछली को ना पाओ तो लौट जाना, तुम खिज़र से मुलाकात कर लोगे। हज़रत मूसा अलैहि सलाम दरिया में मछली के निशान का इंतज़ार करते रहे। तब उनके खादिम ने उनसे कहा, क्या आपने देखा था कि जब हम पत्थर के पास थे तो मैं वहाँ मछली भूल गया और मुझे शैतान ही ने गाफिल कर दिया? हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि हम उसी मकाम के तो मुतलाशी थे। तब वो अपने कदमों के निशानों पर बातें करते हुए वापस लौटे। वहाँ खिज़र अलैहि सलाम को उन्होंने पाया। फिर उनका किस्सा वही है जो अल्लाह ताला ने अपनी किताब में बयान फरमाया है। सही बुखारी हदीस नंबर 79। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे जिस इल्म व हिदायत के साथ भेजा है उसकी मिसाल ज़बरदस्त बारिश की सी है जो ज़मीन पर खूब बरसे। बाज़ ज़मीन जो साफ़ होती है वो पानी को पी लेती है और बहुत बहुत सब्ज़ा और घास उगाती है, और बाज़ ज़मीन जो सख्त होती है वो पानी को रोक लेती है। इससे अल्लाह ताला लोगों को फ़ायदा पहुंचाता है, वो इससे सैराब होते हैं और सैराब करते हैं। और कुछ और ज़मीन के बाज़ खित्तों पर पानी पड़ता है जो बिल्कुल चटियल मैदान होते हैं, न पानी रोकते हैं और ना ही सब्ज़ा उगाते हैं। तो ये उस शख्स की मिसाल है जो दीन में समझ पैदा करे और नफ़ा दे। इसको वो चीज़ जिसके साथ मैं मबूस किया गया हूँ उसने इल्म दीन सीखा और सिखाया। और उस शख्स की मिसाल जिसने सर नहीं उठाया यानी तवज्जो नहीं की और जो हिदायत देकर मैं भेजा गया हूँ उसे कबूल नहीं किया। सही बुखारी हदीस नंबर 80। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलामत क़यामत में से यह है कि दीनी इल्म उठ जाएगा और जहल ही जहल ज़ाहिर हो जाएगा, और ऐलानिया शराब पी जाएगी और ज़िना फैल जाएगा। सही बुखारी हदीस नंबर 81। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि अलामात क़यामत में से यह है कि इल्म दीन कम हो जाएगा, जहल ज़ाहिर हो जाएगा, ज़िना बकसरत होगा, औरतें बढ़ जाएंगी और मर्द कम हो जाएंगे, हत्ता के 50 औरतों का निगरान सिर्फ एक मर्द रह जाएगा। सही बुखारी हदीस नंबर 82। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सो रहा था, इसी हालत में मुझे दूध का प्याला दिया गया। मैंने खूब अच्छी तरह पी लिया, हत्ता के मैंने देखा कि ताजगी मेरे नाखूनों से निकल रही है। फिर मैंने अपना बचा हुआ दूध उमर बिन अल-ख़त्ताब को दे दिया। साहबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने पूछा, आपने इसकी क्या ताबीर ली? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म। सही बुखारी हदीस नंबर 83। हज्जतिल वदा में रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के मसाइल दरियाफ्त करने की वजह से मिना में ठहर गए। तो एक शख्स आया और उसने कहा कि मैंने बेखबरी में ज़िबाह करने से पहले सर मुंडा लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब ज़िबाह कर ले और कुछ हर्ज नहीं। फिर दूसरा आदमी आया, उसने कहा कि मैंने बेखबरी में रमी करने से पहले कुर्बानी कर ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अब रमी कर ले और पहले कर देने से कुछ हर्ज नहीं।
इब्ने उमरो कहते हैं, उस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिस चीज़ का भी सवाल हुआ जो किसी ने आगे और पीछे कर ली थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि अब कर ले और कुछ हर्ज नहीं। सही बुखारी हदीस नंबर 84। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके आखिरी हज में किसी ने पूछा कि मैंने रमी करने यानी कंकर फेंकने से पहले ज़बह कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ से इशारा किया और फरमाया कुछ हर्ज नहीं। किसी ने कहा कि मैंने ज़बह से पहले हलक कर लिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर से इशारा फरमा दिया कि कुछ हर्ज नहीं। सही बुखारी हदीस नंबर 85। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त ऐसा आएगा कि जब इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत और फितने फैल जाएंगे और हर्ज बढ़ जाएगा। आपसे पूछा गया कि या रसूलल्लाह, हर्ज से क्या मुराद है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ को हरकत देकर फरमाया, इस तरह गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कत्ल मुराद लिया। सही बुखारी हदीस नंबर 86। हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, उनसे वहेब ने, उनसे हश्याम ने फातिमा के वास्ते से नकल किया। वो अस्मा से रिवायत करती हैं कि मैं आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आई, वो नमाज पढ़ रही थीं। मैंने कहा, लोगों का क्या हाल है? तो उन्होंने आसमान की तरफ इशारा किया, यानी सूरज को ग्रहण लगा है। इतने में लोग नमाज के लिए खड़े हो गए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, अल्लाह पाक है। मैंने कहा, क्या ये ग्रहण कोई ख़ास निशानी है? उन्होंने सर से इशारा किया, यानी हाँ। फिर मैं भी नमाज के लिए खड़ी हो गई, हत्ता कि मुझे गश आने लगा तो मैं अपने सर पर पानी डालने लगी। फिर नमाज के बाद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की तारीफ़ की और उसकी सिफत बयान फरमाई। फिर फरमाया, जो चीज़ मुझे पहले दिखलाई नहीं गई थी, आज वो सब इस जगह मैंने देख ली, यहाँ तक कि जन्नत और दोजख को भी देख लिया। और मुझ पर ये वही की गई कि तुम अपनी कब्रों में आजमाए जाओगे। मिस्ल या क़ुर्ब का कौन सा लफ्ज़? हज़रत अस्वा ने फरमाया, मैं नहीं जानती। फातिमा कहती हैं, यानी फितना दज्जाल की तरह आजमाए जाओगे। कहा जाएगा कब्र के अंदर कि तुम इस आदमी के बारे में क्या जानते हो? तो जो साहिब ईमान या साहिब यकीन होगा, कौन सा लफ्ज़ फरमाया हज़रत अस्मा ने मुझे याद नहीं, वो कहेगा वो मोहम्मद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जो हमारे पास अल्लाह की हिदायत और दलीलें लेकर आए, तो हमने इनको कबूल कर लिया और इनकी पैरवी की। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तीन बार इसी तरह कहेगा, फिर उससे कह दिया जाएगा कि आराम से सो जा, बेशक हमने जान लिया कि तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन रखता था। और बहरहाल मुनाफिक या शक्की आदमी, मैं नहीं जानती कि इनमें से कौन सा लफ्ज़ हज़रत अस्मा ने इस्तेमाल किया। तो वो मुनाफिक या शक्की आदमी कहेगा कि जो लोगों को मैंने कहते सुना, मैंने भी वही कह दिया, बाकी मैं कुछ नहीं जानता। सही बुखारी हदीस नंबर 87। कबीला अब्दुल कायस का वफ़द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि कौन सा वफ़द आया है या ये कौन लोग हैं? उन्होंने कहा, रबिया ख़ानदान के लोग हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुबारक हो कौम को आना, या मुबारक हो इस वफ़द को जो कभी न रुसवा हो न शर्मिंदा हो। इसके बाद उन्होंने अर्ज़ किया कि हम एक दूर दराज कोने से आपके पास आए हैं और हमारे और आपके दरमियान कुफार मुज़र का कबीला पड़ता है। उसके खौफ की वजह से हम हुरमत वाले महीनों के अलावा और अय्याम में नहीं आ सकते, इसलिए हमें कोई ऐसी कतई बात बतला दीजिए कि जिसकी हम अपने पीछे रह जाने वाले लोगों को खबर दे दें और इसकी वजह से हम जन्नत में दाखिल हो सकें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें चार बातों का हुक्म दिया।
और चार से रोक दिया। अव्वल उन्हें हुक्म दिया कि एक अल्लाह पर ईमान लाएं, फिर फरमाया कि क्या तुम जानते हो कि एक अल्लाह पर ईमान लाने का क्या मतलब है। उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसका रसूल ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक अल्लाह पर ईमान लाने का मतलब यह है कि इस बात का इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, और माह रमज़ान के रोज़े रखना, और ये कि तुम माल गनीमत से पांचवां हिस्सा अदा करो, और चार चीज़ों से मना फरमाया, दुबा, हंतम, मुज़फ़त के इस्तेमाल से। और चौथी चीज़ के बारे में शौबा कहते हैं कि अबू हमज़ा बसा औक़ात नक़ीर कहते थे और बसा औक़ात मुक़ीर। इसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन बातों को याद रखो और अपने पीछे रह जाने वालों को भी इनकी खबर कर दो। सही बुखारी हदीस नंबर 88। उकबा ने अबू एहाब बिन अजीज़ की लड़की से निकाह किया तो उनके पास एक औरत आई और कहने लगी कि मैंने उकबा को और जिससे उसका निकाह हुआ है उसको दूध पिलाया है। यह सुनकर उकबा ने कहा, मुझे नहीं मालूम कि तूने मुझे दूध पिलाया है, न तूने कभी मुझे बताया है। तब सवार होकर रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए और आपसे इसके मुतालिक दरियाफ्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किस तरह तुम उस लड़की से रिश्ता रखोगे हालांकि उसके मुतालिक ये कहा गया। तब उकबा बिन हारिस ने उस लड़की को छोड़ दिया और उसने दूसरा खावंद कर लिया। सही बुखारी हदीस नंबर 89। हज़रत उमर से रिवायत है कि मैं और मेरा एक अंसारी पड़ोसी दोनों अतराफ मदीना के एक गांव बनी उमैया बिन जायद में रहते थे, जो मदीने के पूरब की तरफ बुलंद गांव में से है। हम दोनों बारी बारी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत शरीफ में हाजिर हुआ करते थे। एक दिन वो आता, एक दिन मैं आता। जिस दिन मैं आता उस दिन की वही की और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमूदा दीगर बातों की उसको खबर दे देता था, और जब वो आता तो वो भी इसी तरह करता। तो एक दिन वो मेरा अंसारी साथी अपनी बारी के रोज़ हाजिर खिदमत हुआ। जब वापस आया तो उसने मेरा दरवाज़ा बहुत ज़ोर से खटखटाया और मेरे बारे में पूछा, क्या उमर यहाँ हैं? मैं घबराकर उसके पास आया। वो कहने लगा कि एक बड़ा मामला पेश आ गया है, यानी रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। फिर मैं अपनी बेटी हफ्सा के पास गया, वो रो रही थी। मैंने पूछा, क्या तुम्हें रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक दे दी है? वो कहने लगी, मैं नहीं जानती। फिर मैं नबी की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने खड़े खड़े कहा कि आपने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ये अफवाह गलत है। तब मैंने ताज्जुब से कहा, अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। सही बुखारी हदीस नंबर 90। एक शख्स हज़म बिन अबी काब ने रसूलल्लाह की खिदमत में आकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, फ़लाँ शख्स माज़ बिन जबल लंबी नमाज पढ़ाते हैं, इसलिए मैं जमात की नमाज में शरीक नहीं हो सकता, क्योंकि मैं दिन भर ऊँट चराने की वजह से रात को थक कर चकना चूर होता हूँ और तवील क़रात सुनने की ताकत नहीं रखता। अबू मसूद रावी कहते हैं कि उस दिन से ज़्यादा मैंने कभी रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाज़ के दौरान इतना गज़बनाक नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, तुम ऐसी शिद्दत इख्तियार करके लोगों को दीन से नफ़रत दिलाने लगे हो। सुन लो, जो शख्स लोगों को नमाज पढ़ाए तो वो हल्की पढ़ाए, क्योंकि इनमें बीमार, कमज़ोर और हाजत वाले सभी किस्म के लोग होते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 91। एक शख्स उमैर या बिलाल ने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
पड़ी हुई चीज के बारे में दरियाफ्त किया। आपने फरमाया उसकी बंधन पहचान ले, या फरमाया कि उसका बर्तन और थैली को पहचान ले, फिर एक साल तक उसकी शनाख्त का ऐलान कराओ, फिर उसका मालिक न मिले तो उससे फ़ायदा उठाओ, और अगर उसका मालिक आ जाए तो उसे सौंप दो। उसने पूछा कि अच्छा, गुमशुदा ऊँट के बारे में क्या हुक्म है? आपको इस कदर गुस्सा आ गया कि रुखसार मुबारक सुर्ख हो गए, या रावी ने यह कहा कि आपका चेहरा सुर्ख हो गया। यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे ऊँट से क्या वास्ता, उसके साथ खुद उसकी मश्क है और उसके पांव के सम हैं, वो खुद पानी पर पहुँचेगा और खुद पी लेगा और खुद दरख्त पर चरेगा, लिहाजा उसे छोड़ दो यहाँ तक कि उसका मालिक मिल जाए। उसने कहा कि अच्छा, गुमशुदा बकरी के बारे में क्या इरशाद है? आपने फरमाया, वो तेरी है या तेरे भाई की, वरना भेड़िए की गजा है। सही बुखारी हदीस नंबर 92। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ बातें दरियाफ्त की गईं कि आपको बुरा मालूम हुआ, और जब इस किस्म के सवालात की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत ज़्यादती की गई तो आपको गुस्सा आ गया। फिर आपने लोगों से फरमाया, अच्छा अब मुझसे जो चाहो पूछो। तो एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि मेरा बाप कौन है? आपने फरमाया, तेरा बाप हुज़ाफ़ा है। फिर दूसरा आदमी खड़ा हुआ और उसने पूछा कि या रसूल अल्लाह, मेरा बाप कौन है? आपने फरमाया कि तेरा बाप सालिम शेबा का आज़ाद करदा ग़ुलाम है। आखिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपके चेहरे मुबारक का हाल देखा तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम इन बातों के दरियाफ्त करने से जो आपको नागवार हों अल्लाह ताला से तौबा करते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 93। एक दिन रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले तो अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा खड़े होकर पूछने लगे कि हुजूर, मेरा बाप कौन है? आपने फरमाया, हुज़ाफ़ा। फिर आपने बार बार फरमाया कि मुझसे पूछो, तो हज़रत उमर रदिल्लाहु अन्हु ने दो जानू होकर अर्ज़ किया कि हम अल्लाह के रब होने पर, इस्लाम के दीन होने और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर राज़ी हैं, और ये जुमला तीन मरतबा दोहराया। फिर ये सुनकर रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। सही बुखारी हदीस नंबर 94। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सलाम करते तो तीन बार सलाम करते, और जब कोई कलिमा इरशाद फरमाते तो उसे तीन बार दोहराते, यहाँ तक कि खूब समझ लिया जाता। सही बुखारी हदीस नंबर 95। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई कलिमा इरशाद फरमाते तो उसे तीन बार लौटाते, यहाँ तक कि खूब समझ लिया जाता, और जब कुछ लोगों के पास आप तशरीफ़ लाते और उन्हें सलाम करते तो तीन बार सलाम करते। सही बुखारी हदीस नंबर 96। अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक सफ़र में रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे पीछे रह गए, फिर आप हमारे करीब पहुँचे तो असर की नमाज का वक्त हो चुका था या तंग हो गया था, और हम वज़ू कर रहे थे। हम अपने पैरों पर पानी का हाथ फेरने लगे तो आपने बुलंद आवाज़ से फरमाया कि आग के अज़ाब से इन एड़ियों की जो खुश्क रह जाएं खराबी है। ये दो मरतबा फरमाया या तीन मरतबा। सही बुखारी हदीस नंबर 97। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन शख्स हैं जिनके लिए दुगना अजर है, एक वो जो अहले किताब से हो और अपने नबी पर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, दूसरे वो ग़ुलाम जो अपने आका और अल्लाह दोनों का हक अदा करे, और तीसरे वो आदमी जिसके पास कोई लोंडी हो जिससे शब्बाशी करता है और उसको तरबियत दे तो अच्छी तरबियत दे, तालीम दे तो उम्दा दे, फिर उसे आज़ाद करके उससे निकाह कर ले तो उसके लिए दुगना अजर है।
सही बुखारी हदीस नंबर 98। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा ईद के मौके पर मर्दों की सफ़ों में से निकले और आपके साथ बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। आपको ख्याल हुआ औरतों को खुतबा अच्छी तरह नहीं सुनाई दिया, तो आपने उन्हें अलहदा नसीहत फरमाई और सदक़े का हुक्म दिया। ये आवाज़ सुनकर कोई औरत बाली और कोई औरत अंगूठी डालने लगी और बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने कपड़े के दामन में ये चीज़ें लेने लगे। सही बुखारी हदीस नंबर 99। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, क़यामत के दिन आपकी शफ़ात से सबसे ज़्यादा सआदत किसे मिलेगी? तो रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय अबू हुरैरा, मुझे यकीन था कि तुमसे पहले कोई इसके बारे में मुझसे दरियाफ्त नहीं करेगा, क्योंकि मैंने हदीस के मुतालिक तुम्हारी हिर्स देख ली थी। सुनो, क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा फैज़याब मेरी शफ़ात से वो शख्स होगा जो सच्चे दिल से या सच्चे जी से ला इलाहा इल्लल्लाह कहेगा। सही बुखारी हदीस नंबर 100। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह इल्म को इस तरह नहीं उठा लेगा कि इसको बंदों से छीन ले, बल्कि वो पुख्ताकार उलमा को मौत देकर इल्म उठाएगा, हत्ता कि जब कोई आलिम बाकी नहीं रहेगा तो लोग जाहिलों को सरदार बना लेंगे, उनसे सवालात किए जाएंगे और वो बग़ैर इल्म के जवाब देंगे, इसलिए खुद भी गुमराह होंगे और लोगों को भी गुमराह करेंगे।